नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबको इन्वेंटिव भारत यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम कुछ इस प्रकार की 12 वोल्ट फीमेल कनेक्टर को बनाना सीखेंगे, वो भी घर पे पेपर की मदद से। दोस्तों, ये वीडियो को पूरा देखना ताकि आप लोगों को पूरा नॉलेज मिले। दोस्तों, ये जो कनेक्टर है ये आसानी से 12 वोल्ट चार्जर के मेल कनेक्टर है, इसके साथ आसानी से कनेक्ट भी होते हैं इस तरीके से और डिसकनेक्ट भी होते हैं और ये वर्किंग भी करती है। तो दोस्तों चलिए ये वीडियो को शुरू करते हैं और इसको बनाना सीख लेते हैं।
तो दोस्तों ये कनेक्टर बन गए तैयार है। चलिए अभी इसको हम टेस्ट कर लेते हैं। तो टेस्ट करने के लिए मैं एक मल्टीमीटर ले चुका हूँ। आप देख सकते हो अभी इसकी दो टर्मिनल से हमें आउटपुट वोल्टेज को मेज़र करना है इस मल्टीमीटर के द्वारा। मैंने इसमें दो वायर भी जोड़ लिए हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव। अभी हमें एक अडेप्टर लेना पड़ेगा AC टू DC। अब देख सकते हो ये 12 वोल्ट का है, 1.2 एम्पियर। ये देखिए लिखा हुआ है अभी इसमें। तो सबसे पहले हम इस मेल कनेक्टर से इसके आउटपुट वोल्टेज को चेक कर लेते हैं मल्टीमीटर के द्वारा। चलिए मैं फटाफट कर लेता हूँ। तो सबसे पहले हमें DC 20 वोल्ट में इसको सिलेक्ट कर देना है, इस नॉब को घुमा के मल्टीमीटर की। तो आप देख सकते हो ये 12 वोल्ट दे रहा है। तो चलिए अभी कनेक्टर में इसको कनेक्ट करके देखते हैं कि कनेक्टर सही में काम कर रहा है कि नहीं। दोस्तों हमें कनेक्टर लगा लिए हैं। चलिए अभी इसकी आउटपुट वोल्टेज को मेज़र कर लेते हैं मल्टीमीटर के द्वारा। तो आप देख सकते हो दोस्तों ये 12 वोल्ट प्रॉपर तरीके से आउटपुट दे रहा है, एकदम सही में काम कर रहा है। आप देख सकते हो तो चलिए अभी दोस्तों कुछ दूसरा चीज़ इससे टेस्ट कर लेते हैं। तो मैं एक LED को टेस्ट करूँगा 12 वोल्ट। ये देखिए मैंने ले लिए है, ये है 12 वोल्ट की LED। मैंने इसको घर पे खुद ही बनाया है, तीनों LED को सीरीज पे जोड़ के। ये तीनों LED को मिलाकर ये 12 वोल्ट हो गया है। एक LED 4 वोल्ट का है। तो चलिए मैं इसको फटाफट टेस्ट कर लेता हूँ। तो इसके लिए हमें कनेक्टर में कनेक्ट करना पड़ेगा। तो देख सकते हो मैं इसको कनेक्ट कर दिया हूँ। तो ये देखिए ये आसानी से जल रहा है, बहुत ही अच्छी तरीके से जल रहा है दोस्तों। तो दोस्तों ये वाला वीडियो आप सबको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। उम्मीद करता हूँ आप सबको ये वाला वीडियो पसंद आया है। यदि पसंद आया है तो वीडियो में लाइक करें और मेरे साथ जुड़ने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सिलेक्ट करें, ताकि आने वाले समय पे जैसे कोई मैं नया वीडियो अपलोड करूँ मेरे चैनल पे उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक अगले नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत दोस्तों।